विकास की बात, क्या हुआ विकास गरोठा में? क्या जनता खुश है? चुनावी माहौल में आइए जानते हैं क्या है जनता की राय। जब हमारे रिपोर्टर पहुंचे झांसी जिले की गरोठा तहसील में, तो सुनिए क्या कहती है गरोठा की जनता। मैं झांसी जिले की गरोठा तहसील पर खड़ा हूं, जहां पर वार्ड नंबर 8 गायत्री नगर पर, जहां पर विकास की कोई अभी तक लहर नहीं दौड़ी। आपको हम दिखाएंगे एक रोड जो बराबर से लगातार 3 वर्षों से ऐसा पड़ा हुआ है। समाजवादी पार्टी की सरकार रही, बहुजन समाज पार्टी की सरकार रही, एवं अब भाजपा सरकार है। हम लोगों से जानेंगे कि इस रोड का विकास क्यों नहीं हुआ, आखिर क्यों, जनता कब तक विकास के लिए आंसू बहाएगी। बताइए, ये हालत रोड की कब से पड़ी हुई है? ये काफी समय से इधर है। यहाँ पर लोग आते हैं, चुनाव के बहाने आते हैं और वोट भी कहते हैं हम आपका विकास कराएंगे। ऐसा सुनते सुनते मुझे 20 से 25 साल हो गया है, कुछ भी विकास नहीं हुआ। मैं 25 साल का हूँ, इधर कुछ भी विकास नहीं हो रहा है। चुनाव के बहाने वोट ले जाते हैं, कुछ नहीं करते हैं। ऐसे में आपको कोई ऐसा प्रत्याशी लग रहा है जो विकास कराएगा? अभी तो फिलहाल में कुछ नहीं कहा जा सकता है। वोट तो लेगा ही। IN7 न्यूज के लिए गरोठा से मिलन सिंह परिहार की रिपोर्ट। उन्होंने बताया कि वोट मांगने के लिए तो लोग खड़े रहते हैं।